आत्मा की आवाज क्या और कैसे आती है? आत्मा की कितनी शक्ति होती है? ऐसे कई और सवालों के बारे में जानने के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना ना भूले। चलो आगे बढ़ते हैं। आत्मा की कोई अलग आवाज नहीं होती है। आत्मा तो हमारे आंखों की आंख है, कानों का कान है, वाणी की वाणी है। ऐसी बात तो केनोपनिषद में साफ लिखी भी है। आत्मा की तीन शक्तियां मन, बुद्धि और संस्कार के द्वारा वह अपने इन गुणों का अनुभव करती है।